हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने कंप्यूटर के मदरबोर्ड में हम रैम कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप ये है एक रैम, ठीक है। अब इसके बीच में एक कट लगा हुआ है और वहीं पे मदरबोर्ड में भी छोटा सा कट लगा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। तो कट से कट को मिलाते हुए हम दोनों रैम को लगा लेंगे। सबसे पहले जो नॉब दिख रहा है आपको, ये दोनों साइड ही है, तो इसको आपको पूरा सा खोल लेना है। उसके बाद हम आपकी रैम लगाएंगे। कट से कट को मैच करना है, नहीं तो आपकी रैम डैमेज भी हो सकती है। ये देखिए दोस्तों, हमारी रैम जो है वो लग चुकी है यहाँ पर, ठीक है। अब वही हम दूसरी साइड भी एक रैम लगा देते हैं। कट से कट को मिलाते हुए सबसे पहले इधर साइड का लॉक खोलेंगे ऐसे, और ऐसे लगा देंगे इसको। देखिए, कट से कट को हम मिलाएंगे। पहले ये कट यहाँ पे मिलता है, सॉरी दोस्तों गलत लग गई। तो ये यहाँ पे ऐसे ये रैम लग गई है, ठीक है, ये लग गई है। तो आशा करता हूँ अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और दोस्तों, हम जल्दी एक पीसी बिल्ड लेके आने वाले हैं, तो स्टे ट्यून फॉर दैट। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।